मूसलाधार बारिश हुई है। उस तो बाद जनाब इस टाइम मंगला डैम और दरियाए पुंछ शदीद तौर पर तुगयानी जड़ा ना वो जारी है। और एक किस्म ने नाल आखी सकने जनाब के बहुत बड़ा एक सैलाबी रेला इस टाइम लाग ने मकाम पर गुजरी रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। लखा करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुनियाल पर। मौजूद नाज़िर तो अपने कश्मीरी बैठक मैं सुना मेज़बान साकिब नवाज कश्मीरी। उम्मीद करना जे सारे दोस्त अहबाब पैना पर अल्लाह ताला ने फजल करम ते शुक्र नाल ठीक ठाक हो सो, हैर आफियत नाल हो सो, तो अपनी जेहड़ी जिंदगी है वो इस अंदाज गुजारने पे हो सो। पेड़ों तो प्रो अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह पापा सुने बिल्कुल ठीक ठाक है जनाब। और जागी है तैयार से रही गया गुज़िश्ता व्लॉग है मैं तुसें थोड़ी जी हिंट दी सी मैं बाया सी आज़ाद कश्मीर बारिशां दा नवा स्पेल है शुरू हो सी है। और राती इतनी मूसलाधार तूफानी बारिश हुई और सुबह के टाइम के मैं अल्फाज क्या बयान करा। बेशक बारिश बहुत ज़्यादा हुई है और फसलों वास्ते बहुत अच्छी है बारिश, लेकिन आस्ता आस्ता मौसम ही आ गया कि तुम जितना मर्जी बारिशां इंजॉय करो, थोड़ी देर बाद ना हवा ना एक पत्ता भी नहीं हिलन लगा और तुसा की सही गर्मी दोबारा महसूस होती है। पसीने माड़े मत्थे पर तुम तक अंदाजा लाई कहता होती है कि इतने खूबसूरत जो मौसम में जिले हर तरफ चढ़ पे हुए हरियाली है और बारिशा का पानी है ना बेड़े में अजे भी कोई नहीं सुक्का, उसने बावजूद गर्मी उस कदर बरकरार है। बाकी पेड़ों का भराओ बारिशा सु केड़ा नुकसान होया ये आज ने व्लॉग इच्छों की दसाया। और ओवरऑल मंगला डैम ने क्या कुछ सिचुएशन है, दरिया पुंछ क्या कुछ बनाया क्योंकि जिला कोटली और पुंछ वाले पास ना शदीद बारिश हुई है, ये भी डिस्कस कर आज व्लॉग। आज़ाद कश्मीर ने क्या कुछ ताज़ा अपडेट है इच्छों की दसाया। कोशिश तो करने लगे हुए कि आस्ते आस्ते नॉर्मल रूटीन शुरू करना, लेकिन यकीन करो कि जिसले पूरी रियासत जब तक अमन कायम नहीं होना उसने विच और रियासत ने कुछ हिस्से में अगर कोई मसला परेशानी चलना लगा वा तो तुम अमन वाली जिंदगी गुजारो या अच्छी जिंदगी गुजारो, ये पॉसिबल नहीं होना। सो इस वजह से जनाब सारिया चीज़ा की नाल खीनी चलना पैना। मैं एक बार फिर दुआ गुआ अल्लाह ताला कश्मीर ने मुसलमानों पर जो साढ़े भाई इस टाइम रावला कोट के अंदर बैठे हुए पूरे आज़ाद कश्मीर जिन्हें एहतजाज रिकॉर्ड करवाया अपना पुरअमन और एक पुरअमन जदोजहद कर रहे अल्लाह ताला उन्होंने सारे वास्ते आसानियां पैदा फरमाए। जो इस तहरीक में शहीद होए अल्लाह ताला शहदा ने दराजात बुलंद फरमाए, उन्हें जन्नतुल फिरदौसी आला मुकाम अता फरमाए। तुसां भी इन्हां शहीदां वास्ते जरूर दुआ करे। ये अपने कुछ ज़ाती मकसद वास्ते नहीं से निकलते बल्कि अपनी पूरी कौम वास्ते, पूरी मुल्क वास्ते, पूरी रियासत वास्ते, उन्होंने लोगों ने हकूक वास्ते जो माड़े तुसां ने बेसिक हकूक उन्होंने वास्ते इन्हें अपनी कीमती जी जाना उन्होंने नजरानी पेश की है। ये फोटो चेक किए उसने जनाब कितने अक मासूम और नौजवान ये अपने इस रियासत पर कुर्बान होए। और यकीन करो कि ये भी कुछ ने भरा सन, कुछ ने बच्चे सन, कुछ ने हावन सन, कुछ ने दोस्त सन, कुछ ने रिश्तेदार सन, इन्हें भी अपन ऐश व इशरत वाली जिंदगियां छोड़ी तो इस तहरीक में अपनी डी इनपुट दी है। और सबसे कीमती चीज़ इंसान वास्ते में हमेशा बना होना जान है, अगर जान दी उड़ी ने तो पीछे क्या बचा। सो अल्लाह ताला इन्होंने दराजात बुलंद फरमाए, इन्होंने वास्ते जरूर दुआ करे। बाकी अमन हुई जाए जनाब, अमन से बगैर कोई और साढ़े को चारा कोई नहीं है। अल्लाह ताला साढ़े हुक्मराना की भी हिदायत है, आमीन सुम आमीन। बाकी शुरू करना है अपना खूबसूरत जो व्लॉग। सबसे पहले रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब करिए, अगर फेसबुक यूजर हो तो वीडियो की लाजमी शेयर करिए और गल्ला बताओ उसने फिर, लेकिन उससे पहले वेलकम टू द न्यू व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। पेड़ों तो प्रो जैसे घरों बाहर निकलते हैं चेक कर सकते हो जनाब कि इस टाइम बाड़ियों में अच्छा खासा जो बारिश ना पानी है वो स्टिल खलता हुआ और रोडा पर भी पानी जरा ना वो मौजूद है। यकीन करो लास्ट टाइम बारिश सुबह हुई है लेकिन उसने बावजूद पर नाले अजय बगने लगे हुए। तो अल्लाह ताला खैरियत मामलात फरमान। बाकी वेलकम हो गया सो सारे की इस खूबसूरत जो मौसम ने अंदरू। और ये दुआ करना है कि जितों जितों तकने हो अल्लाह ताला सो सारे की अपने हिफ्ज़ ईमान च रखे है, अल्लाह ताला सो की सेहत और सलामती ज़िंदगी दे, आमीन सुम आमीन। बाकी बारिशा से बाद जोड़े दरख्त बिल्कुल खुश होने जाने सन उन्होंने भी आस्ते आस्ते थोड़ा बहुत कह ही सकने हो कि एनर्जी बहाल होना स्टार्ट हो चुकी है। बाकी इधर लगे हुए जनाब थोड़े खूबसूरत जो अम्बरे दरख्त और इस तरफ माल्टा किन्नू फ्रूटर और उसने नाल ब्लैकबेरी और दीगर जी बैरीज ने कह ही सकने हो दरख्त नहीं होने लेकिन इन्होंने बेला होनी सो लगी वन जनाब। बाकी माशाल्लाह माशाल्लाह जिन्होंने लोगों ने अपनी फसलें काश्त की उन्होंने वास्ते अच्छा हो गया और जिन्हें नहीं काश्त की वो हूँ कर सकते हैं, कोई टेंशन परेशानी वाली गल कोई नहीं। सो शुरू करने अपना खूबसूरत जहा सफ़र। अल्लाह ताला ने खूबसूरत बरकत ना सू सफ़र ने दुआ पढ़ने कबरों पर दुआ मंगने और उस तो बाद फिर इंशाअल्लाह की दसने दरिया पुंछ क्या कुछ बनाया और मौसम मजीद क्या कोई दसना। और इसने नाल इंशाअल्लाह की दसाया जनाब इंटरनेट कदू बहाल हो सी, इंटरनेट कदू बहाल हो सी जनाब जदों हालात बेहतर हो सकना और हालात क्या बने इस इस ब्लॉग की दसाया। माशाल्लाह जी पेड़ों तो भराओ जिस तरह कि मैं फसल ना की दसिया ही सी है कि फसलों साढ़े पास खूबसूरत से चेक कर सकते हो मक और उस तो बाद बाज़ा बंद ना बसा छोड़ी भी होनी है, यानी कि उन्हें कार रखा हुआ होना अपने जानवर की कट्टी तो ये पासन है। लेकिन जिन्हें बंद मक राई सी उन्होंने मक अच्छे तरीके इंतहाई खूबसूरत जड़ा ना मोली गई है। बाकी कंस्ट्रक्शन का काम भी माशाल्लाह इलाका में काफ़ी हुई रहे, अल्लाह ताला खैरियत ने मामलात फरमाए और तोड़ जड़ा ना कम चढ़ा, आमीन सुम आमीन। अरसा ही हो गया पेड़ों तो भराओ कोटली ने कोई व्लॉग बनाया हुआ। बहरहाल जुल्ले जनाब असा डडियाल वाली साइड पर
और तुसें गी दस्सने आ कि जेह्ड़ा अपना खूबसूरत जिहा इलाका है इसने क्या कोई सिचुएशन है बारिश तो बाद। अच्छा जी प्रणो ते प्रो इस टाइम मौजूद हाँ असां बिल्कुल पलाका पुलै पर और चेक करी सकने हो जनाब कि राती जेह्ड़ी बारिश हुई है ना या फिर मैं आखा मूसलाधार बारिश हुई है उस तो बाद जनाब इस टाइम मंगला डैम और दरियाए पुंछ शदीद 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 तौर पर तुगयानी जड़ा ना वो जारी है और एक किस्म ने नाल आखी सकने हो जनाब कि बहुत बड़ा एक सैलाबी रेला इस टाइम पलाग ने मकाम पर गुजरी रहा। लेकिन टेंशन वाली गल कोई नहीं, उसने वजह आया जनाब कि इस टाइम मंगला डैम जड़ा ना काफ़ी नीचे है और इसने पानी है इसने लेवल विच ना ठीक ठाक फर्क अजे मौजूद है। सो ये अजे पानी इस है लेकिन यह है कि स्टोरेज मौजूद है। सो राम सुकून नाल पानी स्टोर हुई जैसी, मगर इट लुक्स वेरी वेरी स्कैरी। चेक करो जनाब पानी का बहाव कितना कोई तेज़ है। अल्लाह ताला खैरियत ने मामलात फरमान जनाब सारे वास्ते, हमारी तो यह दुआ है। लेकिन डर जरूर लगना इतने खली तो ये तकी रहे। बाकी बारिश जी हुई है अपने इलाके में सही मूसलाधार तूफानी बारिश ही है जिस बाद इतना बड़ा सैलाबी रेला इस टाइम इलाका ने मकाम पर दरियाए पुंछ चो मंगला डैम कन्वर्ट हो ही रहा। अच्छा जी भैनों तो भराओ चेक करी सकने हो जनाब इस टाइम मंगला डैम में जी तुगयानी आई हुई है उस तो बाद मंगला डैम ने क्या कुछ और सही खौफनाक जो एक मंजर इस टाइम दरियाए पुंछ जड़ा ना वो पेश करना पाया। अगर थोड़े जे क्लोज खली दसा कि राम सुकून नाल चेक करा तो तुस आपे फील कर सो जी गल मैं बाई रहा तुसा की ये चेक कर सकते हो जनाब मंगला डैम और इधर मौजूद है दरियाए पुंछ। अल्लाह ताला खैरियत ने मामलात फरमान जनाब। नीचे चेक करो हाँ फिरने लगे हुए लोगों ने माल मवेशी तो प्लस घोड़े इस जगह पर जिला गुजरने होना माड़े आखने पर माड़ी रिकमेंडेशन पर 2-4 मिनट ज़रूर खलिया करो है ताकि एक घोड़े तो फिरने में तो पता ही लगना सही कोई फिल्मी सीन चली रहा। अच्छा जी बड़ा ब्रो इस टाइम पापा मौजूद है जनाब तहसील डडियाल की बाय बाय आखिया और पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर की मिलाने लदान गली ब्रिज पर पलाका तुगयानी आई हुई सी। मैं सोचा सी ज्यादा तुगयानी उधर ही है लेकिन जब मैं इधर आया ना तो नीचे दसिया जी कैमरा मैन इतने के हालात वाकयात पलाका को भी ज्यादा कह ही सकने हो कि भैड़े हैं और काफ़ी गंद चंद आया हुआ। पाकिस्तान मौजूद है वकास नजीम गोरी साहब डडियाल शहर विच ना मैं आई गया मैं जनाब सारे मामलात इन्हों को जड़ा ना वो करीब सू पता करी इंसान। बारिश कैसी हुई हजरत? माशाल्लाह जी सवेरे सवेरे जनाब उठे हैं तो पता लगा कि अज मजा ही आई गया। ठीक है सोहनी बारिश हुई, ठीक है माहौल बनया सी, हवावां चलियां सन पियां जैसा कि हुण भी सुन तक कि इस ब्रिज के ऊपर ही हवा चलनी ठंडी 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 हवा और बड़े दिनों से बाद असा तुगयानी तकी जनाब मंगला डैम ये गल बिल्कुल ये है कि बारिश इस कदर शदीद हुई ना जिस वजह से तकड़े पे कैमरा मैन ने इधर दसन तो कह रहे कितना गंद चंद आई एक उस निशानी है कि दरिया चलना शुरू हुई यानी कि वो कह रहे कांग आएगी कांग आएगी कांग आएगी ये कांग आएगी कांग जैसी जबान जाने कांग आएगी। बाकी अगर आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल की गल की जाए बैक और मुज़ाकरात जो है जारी और सारी इनको खास लेटेस्ट अपडेट फिलहाल नहीं आए। जैसे भी लेटेस्ट अपडेट है इंशाल्लाह तुम तक वो भी जरूर शेयर कर सकते हैं। खबर है सर अजे तक कोई न्यूज़ को नहीं है, बस ये कल नहीं हस्तियाँ सुन पियाँ कि जनाब शायद अली गल है कि बैक डोर मुज़ाकरात होने पे उसने कोई बेहतरी हुई जाए तो कोई मामला सेटल हो जाए लेकिन ये तक कोई नहीं आ रहा कुछ। चलो अल्लाह ताला बेहतर मामलात करन जी साड़ी ये दुआ बाकी हुन आए हुए हैं तो इधर अच्छो जी पारले पासे जुड़ा पुराना जेड़ा पुल है ओना दा जाती होती है काफी दफा सकी दस रहे लेकिन फिर भी जिले गुजरने जनाब ओए होए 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 सारे पुराने पुल्लां दी यादां ना जी पुराने पुल्लां दी यादां भी हैं और इधर नीचे दसो जनाब ओए कांग दे इसकी आखने दिस इज अ कांग एंड दिस इज अ सैलाबी रेला यू कैन कॉल इट सैलाबी रेला। अच्छा वो कोई त्रोड़ा टंगया हुआ जूम करो थोड़ा जी मैं सोचा कोई बंदश अंदर से लड़कना लगा हुआ है वो त्रोड़ा तो हो तो कश्ती जानी पई बिल्कुल ऐसे ही वो जूम करी दसो आवाम की मैं थोड़ा सा मजीद ऊपर जूम करा तो इत्थे असा की नज़र ऐसी है जनाब एक इंतहाई खूबसूरत जी कश्ती और असल पानी भी इस तरह गंदा होया हुआ ना कि 5 दफ़ा चीज़ा अस दसने की कोशिश तो करना लेकिन दिसनियाँ नहीं लेकिन चलो फोने ने तो फायदे ना इसने भी सारा कुछ नज़र आई जाना। सो अल्लाह ताला खैरियत ने मामलात फरमान और अगले 1-2 दिन इस तरह मजीद जड़ा ना बारिश दस गोरी साहब इंशाल्लाह जनाब बारिश हो सी लेकिन है कि तो ना सावन है ना बिल्कुल इतना जितनी बारिश हो लेकिन हफ्स जी है ना एरे सी ये गल मैं सवेरे व्लॉग शुरू किया तो मैं बाया मैं जनाब आऊँ कुछ बंदा सोच भी नहीं सकना कि थोड़ी देर पहले इतनी मूसलाधार बारिश हुई है पर नाले अजय भगना लेकिन पसीना गिट्टियां जो जाना बिल्कुल वो आने पुराने बंदे के सावन होता है ना जी ये आपके गिट्टू से पसीना निकलता है। चलो खैरियत है मामलात बहन जी बाकी इस ब्लॉग इतने एंड करने ऐसी है वेदर नहीं अपडेट और मंगला डैम और इस दरिया की क्या है जी दरिया झेलम झेलम सारा दरिया पुंछ तुसा पुंछ इधर झेलम सेंट्री डडियाल और ये पुराना पुल
और पुराने पुलियां तो पता कि आवाम हाय, हाय। का तकिया हुसन बड़ियां यादां सन। ਜਦੋਂ ਜਨਾਬ ਆਈਐਸ ਅਸ਼ਰੀ ਹੋਣੀ ਸੀ ਲਾਣੇ ਸਨ ਉਹ ਮੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਲੈ ਜਾਓ ये गल है ਹਾਂਜੀ ये गल ਐਸੇ ਗਿਲਾਈ ਹੋਣੇ ਹੋਣੇ ਸੀ ये वाला समय में बाकी जनाब दिस इज और ब्यूटीफुल पाकिस्तान एंड दिस इज द स्टेट ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर अल्लाह ताला खैरियत में मामलात फरमान सारा कुछ बैक टू नॉर्मल वै साड़ी ये दुआ बाकी अगले दिन फिर बारिश दसने सो बारिश को लाजमी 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 बचना आ इस खूबसूरत जे नज़ारे नाल अल्लाह सुनने वाला है।